साथियों नमस्कार। ये हारुल का लाइव कार्यक्रम ग्राम खानसी पट्टी मुगरसंती विकासखंड नौगांव जनपद उत्तरकाशी 10 दिन के पांडव मेले के बाद आज पांडव लीला का समापन हुआ है और उक्त दिनों तक भद्रकाली माँ इसी गांव में विराजमान थी। भद्रकाली माता की टोली को विदाई करने के बाद समस्त ग्रामवासी थात माता के प्रांगण में हारुल का भव्य आयोजन, यह है हमारी पहाड़ की संस्कृति जो सामाजिक समरसता एकता की मिसाल कायम करती है। और इस मेले में गांव की ध्यानियाँ, बहू बेटियाँ दूर दराज से अपने